पानी में डालो पाटेल, हल्के छींटे मारो, मार रहे थे। हमारा देश है, दूध के साथ आगे बढ़िया हो पाटेल, बिल्कुल छींटे लगवाना, पानी ज़्यादा नहीं देना। यहाँ ये क्रैक आएंगे जैसे आए पड़े ये मैडम। ये आ जाएगा पूरा, उसमें जमा हुआ माल, कोई दिक्कत नहीं, इसमें पूरी क्वांटिटी आ जाएगी, जरूरत ही नहीं कुछ करने की। पटेल भाऊ, अब जब डालेगा ना, नए वाले टीएम काउंटिंग करके कैलकुलेशन कर लियो, यही से करने कैलकुलेशन, ठीक है? एक एरो दे दे और यही से कैलकुलेशन कर दियो। कितना आएगा? उतना ही है। अब तेरा जनरेटर चल गया वहाँ पे, चलती तो खाएगी। मंगल को हम 2 घंटे दे देंगे, कोई दिक्कत नहीं। एक हमारे को वो भी लगाना पड़ेगा यार। क्या? एक वो प्रेशर के साथ